आधी रात। एक सुनसान रेलवे स्टेशन। घड़ी ठीक 12 बजाती है। अचानक बिना आवाज के एक पुरानी ट्रेन आकर रुकती है। डिब्बे खाली हैं, मगर एहसास ऐसा जैसे कोई देख रहा हो। जो इसमें चढ़ता है वह सुबह प्लेटफॉर्म पर बेहोश मिलता है। कहते हैं यह ट्रेन मंजिल नहीं, रहस्य ले जाती है।